खर्राटे ले रहे हो मतलब गहरी नींद में सो रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पूरा दिन थके रहते हो, 7-8 घंटे नींद पूरी भी करते हो, फिर भी लगता है नींद पूरी नहीं हुई है, तो शायद खर्राटे मेजर रीज़न हो सकता है। जब आप सोते हो, आपके अपर एयरवे के मसल्स वो रिलैक्स हो जाते हैं और ये ज़्यादा रिलैक्स हो गए तो प्रॉब्लम है। इससे एक साउंड क्रिएट होता है जिसे हम खर्राटे कहते हैं और ये बुरी चीज़ है। ये बहुत सी रीज़न्स की वजह से हो सकता है, स्ट्रक्चरल रीज़न की वजह से, माउथ ब्रीदिंग और सबसे बड़ा रीज़न है खराब लाइफ़स्टाइल। इससे डील करने के लिए अपनी लाइफ़स्टाइल इम्प्रूव करो, ईएनटी स्पेशलिस्ट या किसी डॉक्टर को कंसल्ट करो।